एक दिन तेज तूफान आया। नहर का पानी बढ़ गया और बत्तख तेज पानी में बहने लगी। तभी पास के खेत में खेल रहा कुत्ता दौड़कर आया और बत्तख को तेज पानी में बह जाने से बचा लिया। दोनों जैसे तैसे किनारे पहुंचे और चैन की सांस ली। कुछ दिनों बाद कुत्ता गहरे गड्ढे में गिर गया। उसने बहुत आवाजें लगाई पर कोई नहीं आया। गड्ढे में फंसे हुए उसे शाम हो गई, लेकिन अभी तक भी कोई उसे बचाने नहीं आया। जब बत्तख को पता चला तो वह उड़कर पास के गांव गई और इंसानों को बुलाया। लोगों ने आकर कुत्ते को बचाया। उस दिन दोनों ने जाना, दोस्ती ताकत से नहीं दिल से निभाई जाती है। और आपने फिर भी लाइक नहीं किया।